50 ग्राम काली मिर्च, 150 ग्राम पतासे। इन दोनों को मिक्सी में पाउडर बना लें। और ये पाउडर है जो आपके पुराने से पुराना नजला, इसे आप रोज़ शाम को दूध में 1 चम्मच डाल लें। हल्दी भी डालें। ये आपके पुराने से पुराना नजला, जिनके भी नाक से पानी आता हो, छींक आती हो, खांसी हो, अस्थमा हो, एकदम